दुनिया ने जी राम जी। तो कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप सबके सब अच्छे होंगे। तो भाइयों, हरिद्वार से जो काशी विश्वनाथ के लिए कावड़ यात्रा जा रही है, उसमें आपको एक मैं ट्रैक्टर दिखाता हूँ। फुल डेकोरेट है, ये देखो। भस्म लगाए जावे हाथ जिन्ना छोड़ा मेरा सारे करे माफ मन्ने फूल से थे हाथ जी के कर गई थी हाफ मन्ने बोले। तो भाइयों, ये भाई टोटल 61 लीटर जल लेके जा रहे हैं। आप बैनर भी देख सकते हैं। फिर चालू करी तो भाइयों, मैं आपको फुल डेकोरेट ट्रैक्टर तो दिखाई चुका हूँ। आप देख सकते हैं अंदर की तरफ से गौरव लेके आया केले और वो बांट रहा है। तो फाइनली भाइयों, मैं आ चुका हूँ जो लोग लेके जा रहे हैं इस कावड़ यात्रा को, उनसे मिलने के लिए। तो भाइयों, आप देख सकते हैं सभी भाई कितने खुश हैं। तो आज के लिए इतना ही। जय भोलेनाथ की भाइयों, बब्बा की।